बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूअर, जैसा कि आपको पता कि इन्फोमेडिक हॉस्पिटल की तरफ से वीकली आपको 2 वीडियो रिलीज़ होती हैं और आप लोग इससे मुस्तफ़ीद होते हैं। और ये हमारा चैनल जो है ये इलेक्ट्रोमेडिकल इक्विपमेंट के बारे में एक डिस्क्रिप्शन देता है। और जो स्टूडेंट और बाकी लोग जो है जो इस चैनल को जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज जो हम वीडियो आपको दिखाएंगे या आप रिलीज़ करेंगे वो रीडूसा के बारे में है। रीडूसा जो कार्डिक थ्रेसिस का प्रोसीजर होता है कार्डिक सर्जरी का, उसमें अगर रीओपन करना पड़ता है तो जो रूटीन की सा होती है उसको यूज़ नहीं करते और रीडूसा को यूज़ किया जाता है। इस सिलसिले में आप ये हम एक वीडियो आपको इस चैनल पर डाल दें तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने कमेंट्स भी ज़रूर दीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि पहले इससे एक सा वो पार्ट 1 था, स्टर्नम सा थी और ये पार्ट 2 है उसका। इसको भी अनबॉक्सिंग और ये है ये सा और जो पहले हमने डेमो करवाई है उसमें डिफरेंस ये है कि ये है रीडूसा। इसको भी ये ओपन भी करेंगे और इसी के साथ फिर ये हमें थोड़ा बहुत इसके बारे में डिमॉन्स्ट्रेशन भी कर देंगे। तो ये एंड यूज़र भी हमारे सारे पास खड़े हुए हैं, बायोमेडिकल इंजीनियर्स भी खड़े हुए हैं और सप्लायर भी है। चलें जी, स्टार्ट करें जी। अच्छा, इसको जो है ना, जो इसके दोनों तरफ से जो हुक लगे होते हैं ना, इसको आप नीचे से प्रेस करेंगे, ठीक है, इस तरह खुल जाएंगे और आपने उसके बाद जो है ना इसका फर्स्ट जो ऊपर अपर लेयर है वो उठा देना है। अच्छा, ये सेकंड टाइम प्रोसीजर में, यानी कि फ़र्स्ट टाइम प्रोसीजर के बाद अब जब भी सेकंड टाइम हो, थर्ड टाइम हो, फोर्थ टाइम हो, आप ये वाला सा यूज़ करेंगे। यू मीन्स के रीडू के लिए अगर कार्डिक सर्जरी हुई है और उसको रीडू करना है तो वो उसको कोई कॉम्प्लिकेशंस आ गए, कोई भी हुआ तो रीडू करना है तो ओपन करना है आपने, तो फिर ये सा यूज़ हो, ये सा यूज़ करेंगे। उसमें बेसिकली मकसद ये है कि जो उसकी जो स्टिचिंग हुई है वायर की जो स्टिचिंग है, तो वायर की स्टिचिंग के लिए जो है ना ये उसको जो है इसको काटेगा। अच्छा। तो अब इसका सिर्फ लॉकिंग मैकेनिज्म, बाकी जो बैटरी में इंसर्ट करते हैं वो एग्जैक्टली वही है। ठीक है, ठीक है। और सबसे पहले आप बैटरी डालेंगे, उसके बाद आप हमेशा जब भी जो है ना ये जो बैटरी ऑपरेटेड चीज़ें हैं उसमें सबसे पहले आप बैटरी इंसर्ट करेंगे, उसके बाद बाकी चीज़ें आप उसमें आगे जो है लगाएंगे। अब जिस तरह ये है, आप मुझे एक बैटरी भी दे दें। जो इसकी जो रिजेस हैं वो एग्जैक्टली लाइनिंग उनकी एक जैसी हो, ठीक है, ताकि आपको ये फिर पता हो कि बैटरी जो है ना मैं इंसर्ट करूँगा वो एग्जैक्टली उसी अलाइनमेंट के हिसाब से वो अंदर जा रही है, ठीक है। और बेहतर ये है कि आप इस तरह से छोड़ देंगे तो खुद ही अंदर चली जाती है, ठीक है। ये मतलब आपका जो है बैटरी इसमें इंसर्ट हो गई। अब लॉकिंग जो है इसका वो सिंपल जो है ना, आपने ये बटन प्रेस करना है और जो ब्लेड है सेकंड टाइम प्रोसीजर में यूज़ होते हैं वो आपने इस तरह ज़रा इस ब्लेड को सामने करें, ये टोटली डिफरेंट है क्योंकि ये रीडू के लिए यूज़ होता है, तो इसका ब्लेड जो है ये टोटली डिफरेंट है, ठीक है, बिल्कुल ठीक। अब इसका जो है जहाँ पे इसको इंसर्ट करते हैं वहाँ पे ये इसका एक बटन है वो आप प्रेस करेंगे, ठीक है, तो उसके बाद जो है ना ब्लेड जो इसमें इंसर्ट कर सकेंगे इस तरह से। अच्छा, और दूसरा ये कि जो फ़र्ज़ करो आपने एक दफ़ा चेक भी करना है, हाँ, ये इस तरह की जो इसकी आवाज़ आ जाए कि कंफर्म हो जाए कि ये क्लिक की आवाज़ जब आएगी तो हाँ, कि ये कम्प्लीटली एग्जैक्टली अपनी जगह पे लॉक हो गई है, ठीक है। यानी कि इसका ब्लेड इंसर्ट करने का ये तरीका कि पहले आपका ये इस लॉक को प्रेस करेंगे ऊपर जो इसके हेड पे है, तो उसके बाद ब्लेड इंसर्ट करेंगे और थर्ड जो है अब जैसे ही आप लॉक छोड़ेंगे उसकी क्लिक की आवाज़ आएगी तो ब्लेड अपनी जगह पे बैठ जाएगा, एग्जैक्टली। तो वो ये होगा कि उसमें ड्यूरिंग सर्जरी आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगी, राइट, ठीक है। उसके बाद जो है अच्छा, इसका जो ट्रिगर है ना बेसिकली वो स्पीड को कंट्रोल करता है। आप फुल इसको ट्रिगर दबाएंगे तो ये फुली जो है फुल स्पीड से काम फुल मैक्सिमम आरपीएम पे चलेगा। बेसिकली आरपीएम पे तो नहीं जाता, ये वाइब्रेशंस होती है ना, वाइब्रेशंस, हाँ ठीक है, लेकिन ये बेसिक आरपीएम पे चला 15,000 आरपीएम तक ये जाता है, ऑसिलेट करता है, 15,000 आरपीएम तक ये जाता है, ठीक है। तो ये बस हाँ, ये सर्जन की ये डायरेक्शन होगी,
दूसरा इसका प्लस पॉइंट ये है कि आप जब मैं यूज़ कर रहे हैं ना सेकंड टाइम में इसलिए यूज़ करते हैं, दूसरा सा है अगर वो आप यूज़ कर लें वो स्किन पे किसी चीज़ को भी लगेगा तो वो कट कर देगा, आपके हार्ट को, किसी वेन को, किसी चीज़ को कट, ये वाइब्रेशन से कट करता है। ये आप यूज़ करेंगे तो ये आपके उसको चीज़ को, मैं हैंड पे चला रहा हूँ ना, ये मेरे हैंड को नहीं कट करेगा, ये सिर्फ आपकी जो स्टर्नम है उसको कट करेगा, जो बाकी वायर्स skin को- जो लगाएगी स्टिचिंग की जो उसको कट करेगा, बाकी स्किन को, आपकी वेन को और उसको नहीं कटेगा। सबसे अच्छा इसका प्लस पॉइंट ये है, इस वजह से ये रीडूसा यूज़ करते हैं दूसरी दफ़ा की सर्जरीज के लिए। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, अब दूसरा ये जो एक चीज़ मैं ऐड करूँगा, सेकेंड टाइम प्रोसीजर में, यानी कि फ़र्स्ट टाइम के बाद, अब जो सेकेंड टाइम प्रोसीजर में आप ये रीडूसा यूज़ करेंगे, उसमें फ़र्स्ट करो आपको फर्स्ट टाइम ये जो प्राइमरी स्टर्नम है उसकी भी ज़रूरत फ़र्स्ट करो पड़ सकती है, तो आप वो भी आपके पास होती है तो आप यूज़ कर सकते हैं, जो है आपकी वो एक एडिशन है सपोर्ट के लिए। लेकिन बेसिकली जो फर्स्ट प्रायोरिटी है कि रीडू के लिए रीडू रेडियो के दूसरी वो आपकी स्किन को बाकी चीज़ों को काट सकती है, वेन नीचे साथ होती हैं, हार्ट की कैविटी मतलब बिल्कुल हार्ट उसके साथ चिपका होता है, अगर उससे आप कट करेंगे तो हार्ट को डैमेज कर देंगे, डैमेज करेंगे तो पेशेंट की उसी टाइम डेथ हो जाएगी। अच्छा, ये रीडूस आता है यानी कि सेकंड टाइम प्रोसीजर के लिए जो हम यूज़ करते हैं, और जो पहले वाला मैंने दिखाया है वो प्राइमरी स्टर्नम सा यानी कि फर्स्ट टाइम जो ओपन हार्ट सर्जरी करते हैं उसमें वो यूज़ करते हैं। इस दोनों में सिर्फ लॉकिंग मैकेनिज्म जो है वो डिफरेंट है, यानी कि जो ब्लेड इंसर्ट करते हैं, क्योंकि ब्लेड की जो कंटावरिंग और एनाटॉमी है वो डिफरेंट है, जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से। तो ये अब हो गया आपका रीडूसा और वो है आपका प्राइमरी स्टर्नम सा। तो मेरा क्वेश्चन ये था कि जो प्राइमरी स्टर्नम सा है और रीडूस जी, है, जी। इन दोनों के आरपीएम में डिफरेंस होता है कोई, या हम सेम आरपीएम पे यूज़ कर सकते हैं? क्योंकि वो स्टर्नम को कट करने के लिए होता है, या आपने बोला कि वायर्स को कट करने के लिए होता है, तो क्वेश्चन मेरा ये है कि दोनों के आरपीएम सेम है? दोनों के आरपीएम ऑलमोस्ट 15,000 आरपीएम मैक्सिमम पे आप जा सकते हैं। अब ये ट्रिगर जिस तरह मैंने बताया कि ट्रिगर के ऊपर डिपेंड करते हैं कि आप ट्रिगर कितना दबाते हैं। अगर आप ट्रिगर फुल दबाते हैं तो उसकी स्पीड मतलब मैक्सिमम होगी, और अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि आप कम दबाएं तो वो उस हिसाब से जो है ना, यानी मैक्सिमम 15,000? हाँ मैक्सिमम 15,000 तक, और ये आपकी मोर देन सफिशिएंट है। कभी भी कोई सर्जन 15,000 पे नहीं जाता, क्योंकि स्टर्नम सा के मैंने खुद जो केस कराए हैं इस वाले स्टर्नम सा के साथ जो पोजिंग की 1000 सीरीज़ है मैक्सिमम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़मान खान है, मैं डायरेक्टर कार्डियो सर्जरी हूँ क़ायद आज़म हॉस्पिटल में। ये हमारी रिक्वायरमेंट थी प्राइमरी सा की और रीडू सा की। आज हमें ये डेमो के लिए इन्होंने हमारे पास ये सा लेके आए उज्जैन कंपनी के। तो परफॉर्मेंस वाइज तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह इसमें काफ़ी बेहतरी नज़र आई है जो हमारे पास प्रेजेंट सा है उसके मुकाबले में। एक पहले डिमॉन्स्ट्रेशन उन्होंने दी है हमारे प्राइमरी सा की, और अभी इसके बाद रीडो सा की। तो इंशाल्लाह अब इसको हम यूज़ करते हैं, या फिर इसके बाद हम आपको अपनी फाइनल वर्डिक्स देंगे कि इसमें हमें कितना सेटिस्फाई है। लेकिन जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग और बैटरी और बाकी चीज़ों को देखते हुए कि ये हमारी नीड के लिए इट विल बी मोर देन सफिशिएंट। थैंक यू वेरी मच ज़मान साहब, आपका भी एहतशाम, आपका एजाज़ आपका, और बाकी सब जितने भी पार्टिसिपेंट हैं सबका थैंक यू वेरी मच कि आपने अपने कीमती वक्त से थोड़ा बहुत टाइम निकाल के ये एक डेमो को इस क्लास को अटेंड किया है। और मेरा ख्याल है काफ़ी लोगों के लिए ये यूज़फुल भी होगी इन फ्यूचर। जो न्यू स्टूडेंट हैं या बायोमेडिकल में आते हैं या कार्डियक सर्जरी में जो लोग काम कर रहे हैं तो उनके लिए एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। थैंक यू वेरी मच जी।